took up the challenge, and within a year and a half's time, we got our air operator's permit. We got the licenses that we required. It has been a painstaking journey, but I think every journey is a painstaking journey. So the idea was to start small, but eventually culminate this into a big dream. And our idea would continue to be focusing on the rural markets, where we feel that majority of the people are still unconnected. We don't want to focus on the prime routes right now. Our idea is to connect all the tier 3, tier 4 cities to each of the metros of their state. Moving on, I have always, people ask me when they meet me that who's your idol? And I always, fall short of words to express who my idol is, because I have seen his journey. I have seen him grow from being a nobody to who he is today, from driving a scooter and going from shop to shop trying to sell the products, from picking up his own goods and distributing it across different shops, from ensuring that, I hardly saw him when I was growing up because he was ensuring that we wouldn't have to go through the same things that he went through. So, just to give a small introduction about him, I probably feel that he's the only person in the world who's an engineer by qualification, who's a successful businessman by profession, who's a vice president of a university, who's a pilot of both fixed wing and a rotary wing. Without further ado, I give you our chairman, Sanjay Bahadur. Dignitaries on the dais, father figure, DY Dada, Shantiraji Kawar, Prithviraji Kotari, Subhas Uncle Ji, Khalilaji Tate, and all dignitaries and family members. Today, I am very happy and overjoyed and enthralled to announce the Bombay-Belgaum flight, and which is my dream when I was 4 years old. At that time, I asked my father that I want to travel by air. So he told me that it's not viable for us, so don't ask for that. But I didn't ask, and I again and again forced him. And at that time, I was very naughty. And उस टाइम मैंने गाड़ी की कांच फोड़ दी डैडी के कार की, और उनको कहा कि आज मुझे अगर ट्रैवल नहीं करने देंगे आप, तो मैं आपसे बात भी नहीं करूँगा कभी। तो फिर उन्होंने फिर टिकट निकाला हमारा, और यहाँ से हम गए दिल्ली बॉम्बे से। तो 4 साल का था, और आज एट द एज ऑफ 54 माई ड्रीम हैज़ कम ट्रू। दैट कि उस टाइम भी लगा था मुझे कि अपनी एयरलाइन चाहिए। उस टाइम भी प्लेन से खेलता था, छोटे हेलीकॉप्टर से खेलता था, और उस टाइम लगता था कि अपनी भी प्लेन चाहिए, खुद भी पायलट बनना चाहिए, ऐसे बचपन में लगता था। और वो आज ड्रीम जो आज टीम है मेरी, सैनिक और उनकी टीम की वजह से, सिमरन और उनकी टीम की वजह से, हैज़ कम ट्रू। तो ये बहुत बड़ी जर्नी थी 50 साल की, उसमें सब देखा है मैंने। कि जनरली कहते हैं कि इफ़ यू वॉन्ट टू बिकम मिलेनियर फ्रॉम बिलेनियर, स्टार्ट एयरलाइन। तो आई होप इट वॉन्ट हैपन विथ मी, बिकॉज ऑफ द हार्ड वर्क ऑफ टीम एंड परसिवरेंस एंड देयर रिलेंटलेस एफर्ट्स दैट दे हैड सो मेनी स्लीपलेस नाइट्स फॉर दिस एयरलाइन टू बिकम सक्सेसफुल। एंड द टीम इज वेरी गुड, बिकॉज विदाउट टीम यू कैन डू एनी थिंग। एंड देर आर ब्लेसिंग्स ऑफ माई पेरेंट्स एंड माई गुरूज एंड ऑल द वेल विशेस लाइक यू। एंड बिकॉज ऑफ दिस ब्लेसिंग्स आई एम हियर ओनली, अदरवाइज नथिंग इज पॉसिबल। जैसे कि सैनिक ने कहा कि 92 में जब शुरुआत की थी, तब 2 लाख रुपये थे जेब में। पहले कुछ भी करता था तो उसमें फेल्यूर मिलता था, तो लोग कहते थे कि ये पिताजी का पैसा एक दिन पूरा जीरो कर देगा।
तो ऐसे लोग जब बोलते थे तो बहुत ऐसा गुस्सा आता था और ऐसे लगता था कि जब जेब में लक्ष्मीकांत जी है तो ही जिंदगी प्यारेलाल है, उसके बगैर कुछ नहीं है। तो पैसे की अहमियत उस टाइम मालूम पड़ी मुझे, लेकिन पैसा भी मिलाना है तो भी एथिक्स से मिलाना है। ये भी पहले से संस्कार थे ग्रैंडफादर से कि कितना भी आप बिजनेस करो लेकिन आप कैसे बिजनेस करते हो, दैट इज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इन द वर्ल्ड। तो इसलिए एथिक्स से कैसे काम करने का, आज मैं गर्व से कह सकता हूँ कि 125 करोड़ में से एक आदमी को भी संजय घोड़ा ने कभी पैसे के लिए कभी या किसी भी चीज़ के लिए फंसाया नहीं है, ये मैं गर्व से कह सकता हूँ। तो ये जो एसेट आया है हमारा, जो संस्कार दिए हैं जो पेरेंट्स ने, दादाजी ने, दादी जी ने, तो वो आज भी वो बच्चों में भी है, सैनिक में है, श्रेया में है और सब में है कि कभी भी वो किसी का एक रुपया भी नहीं अपनी तरफ फ्री में चाहिए ऐसा कभी भी उनके मन में नहीं आएगा। तो इसलिए ये जो संस्कार है, एसेट्स है, इसके ऊपर ये टिका हुआ है ग्रुप, क्योंकि आज जो जर्नी थी ये 2 लाख से शुरू की हुई, 2 लोग थे मैं और मेरा ड्राइवर थे दोनों ही, तो उसके बाद धीरे धीरे करते करते हम आगे बढ़ते गए और फिर आज मैं पिताजी माताजी और बाकी सब गुरुओं के आशीर्वाद से और सब बड़ेरों के आशीर्वाद से आज यह ग्रुप 10,000 लोगों को एम्प्लॉयमेंट देता है और 6 स्टेट में 7 स्टेट में काम कर रहा है करीब करीब। तो एक ऐसे एक दिन में पॉसिबल नहीं हुआ है, इसके पीछे बहुत बड़ी मेहनत है, बहुत बड़ी कहानी है। एक जो मैं आपको इन शॉर्ट कहूँगा कि ये जो ग्रुप है आज टाटा के बाद सेकंड ग्रुप है वर्ल्ड में, संजय घोड़ा ग्रुप, कि जो नमक भी मैन्युफैक्चरिंग करता है और एयरलाइन में भी है। तो इस तरह से जो अलग अलग फील्ड में हम काम कर रहे हैं, रिसेशन तो है मार्केट में लेकिन उस रिसेशन में से भी कैसे अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट किए जा सकते हैं, ये हमारा ग्रुप दिन रात सोचता है। सब जो ग्रुप के मेंबर्स है, टीम मेंबर्स है, वो अपने ओनरशिप एटीट्यूड से काम करते हैं कि कोई भी ऐसा नहीं है कि 10 to 5 ऐसे काम करके घर जाएगा। रात को 12 बजे भी आप स्कूल में जाएंगे तो प्रिंसिपल वहाँ के डायरेक्टर्स रात को 11 बजे भी काम करेंगे कि कल क्या करना है अपने को। तो ये सब जो प्लानिंग होती है, वो प्लानिंग की वजह से आज जो ग्रुप है, ये जो मैं एक शॉर्ट में आपको समराइज करूँगा कि ABCDE पे चलता है ग्रुप, है कि ए फॉर एस्पिरेशन, कि जो एस्पिरेशन है हमारे, जो गोल्स है, जो दिन में हम ड्रीम देखते हैं उससे हमारे जो गोल्स तैयार होते हैं, वो गोल्स के लिए फिर प्लान्स तैयार होते हैं, वो प्लान्स के लिए फिर एक्शंस तैयार होते हैं। इस तरह से जो एस्पिरेशन पे चलता है, तो एस्पिरेशन सब बड़े होने चाहिए, अपने गोल्स बड़े होने चाहिए। कि जब बचपन में मैं बोलता था मम्मी पापा को कि मैं पायलट बनूंगा, मुझे एयरलाइन खुद की चाहिए, खुद के प्लेन चाहिए, तो हंसते थे। इसलिए सभी लोग ऐसे हंसना चाहिए आपके गोल के ऊपर, तभी आपके जो सपने हैं वो पूरे हो सकते हैं। तो इसके ऊपर एस्पिरेशन के ऊपर चलता है। बी है बिहेवियर। बिहेवियर कोई भी ग्रुप का जो आदमी रहेगा, जो वॉचमन भी हमारा रहेगा, तो वो भी हमें सजेशन दे सकता है। ये जो एटीट्यूड है सबका, कि एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैं पायलट बना तो उससे हम 1 घंटा 2 घंटा फ्लाई कर सकते हैं हवा में, लेकिन फिर से आपको ज़मीन पर आना ही पड़ेगा। इसलिए आपको अगर ग्राउंडेड रहेंगे आप, तो ही आप ज़मीन से जुड़े रहेंगे, तो ही आप आगे जा सकते हैं। इसलिए सबको हम टीम मेंबर्स जो है हमारे, उनको सबको यही बोलते हैं कि आप ग्राउंडेड रहिए, बिहेवियर आपका अच्छा रहिए। आप अगर प्लेन में हमारे जाएंगे स्टार एयर में, तो आपको एयर होस्टेस भी जो अच्छा आपको हॉस्पिटैलिटी देंगे, उससे भी आपको पता चलेगा कि कैसे सब ग्राउंडेड लोग हैं यहाँ पे। तो इसलिए बिहेवियर अच्छा रहेगा तो वो ग्रुप आगे जा सकता है, ये हम उन्हें शिक्षा देते हैं। और सी है कमिटमेंट। कोई भी प्रोजेक्ट लेते हैं तो उसको पूरा कमिटमेंट पूरा देते हैं हमारी तरफ से कि कैसे उसको अचीव किया जाए। सिर्फ बोलते हैं और करते नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। जो भी हम करेंगे काम, पूरा उसका होमवर्क करेंगे, फिर उसको कमिटमेंट पूरा जो है दिन रात काम करके, उसको हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क दोनों करके, सिर्फ हार्ड वर्क करके भी कुछ नहीं होगा, स्मार्ट वर्क भी साथ में चाहिए। इसलिए दोनों का कॉम्बिनेशन अगर रहेगा तो ही आगे जाएगा ग्रुप। इसलिए कमिटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। और डी है डिसिप्लिन। सब काम तो सब करते हैं लेकिन डिसिप्लिन से काम करना, कोई भी चीज़ डिसिप्लिन से करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी मैं सबको बोलता हूँ, क्योंकि द डिस्टेंस बिटवीन योर ड्रीम एंड एक्शन इज योर डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन अगर नहीं रहेगा किसके पास, तो भी वो कुछ नहीं कर सकता है। कितना भी आपका विजन रहने दो, गोल रहने दो, या कुछ भी रहने दो, अगर डिसिप्लिन नहीं है तो कुछ नहीं है।
इसलिए सब में जो छोटा भी है हमारे ग्रुप में कोई मेंबर सिक्योरिटी का भी, तो उसे भी डिसिप्लिन से रहना पड़ता है और आगे भी रहते हैं, आगे भी रहेंगे ऐसे ही। और ई है एथिक्स, जैसे मैंने कहा कि एथिक्स से कितना कोई भी बिजनेस करते हैं तो एथिक्स से करेंगे, प्रिंसिपल से करेंगे, और ना कि कोई ऐसे फ्री में कोई ऐसा अपना घर में आना चाहिए पैसा, ऐसे कभी नहीं सोच भी नहीं आएगी हमारे मन में। तो इसलिए ए बी सी डी ई पे चलता है और तीन टी पे चलता है, ट्रू ट्राई ट्रस्ट। ट्रू हमेशा कुछ भी काम करेंगे तो ट्रू रहेंगे उसके साथ, ट्राई हमेशा ट्राई करते रहेगा हमारा हर एक मेंबर ग्रुप का, तो कभी भी क्राई नहीं करेगा, हमेशा ट्राई करेगा। और बाद में है ट्रस्ट, ट्रस्ट जो है आज जो कस्टमर का ट्रस्ट जो है हमारे ऊपर, कि संजय घोड़ा ग्रुप का कोई भी प्रोडक्ट रहेगा तो क्वालिटी रहेगी उसमें और कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा और कभी भी सर्विस भी अच्छी मिलेगी। तो ये जो है क्वालिटी कंट्रोल एंड सर्विस, और जो बाजार खेत में क्या उगता है उससे अच्छा है कि बाजार में क्या बिकता है, ये सोच के जो काम करते हैं, तो इसके लिए हर कस्टमर उनको मालूम है कि आपको क्या रिक्वायरमेंट है हमारी, और वो संजय घोड़ा ग्रुप दे सकता है। ये जो कॉन्फिडेंस एक तैयार हुआ है वो ट्रस्ट की वजह से हुआ है। तो ए बी सी डी ई और तीन टी पे ये पूरा ग्रुप चल रहा है और आगे भी श्रेणी की कैपेसिटी है, आगे जो उसकी लीडरशिप भी बहुत अच्छी है, क्योंकि लीडर ये वही होता है जो दूसरे को इंस्पायर करता है टीममेट्स को कि वो अच्छे ड्रीम देखे, अच्छा काम करे, बड़ा काम करे, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले अपने ऊपर, और कभी क्रेडिट अगर मिलता है सक्सेस का तो वो टीममेट्स को दे, और कभी फेल्यूर मिले तो वो खुद लीडर ले। ऐसे अगर क्वालिटीज रहेगी तो ही ये टीम आगे बढ़ सकती है। क्योंकि जब मैं पायलट बनने गया था यूएस, तो वहाँ पे मैंने देखा कि रेडवुड फॉरेस्ट है वहाँ पे कैलिफोर्निया में, तो उसका स्टार्टअप बहुत हार्ड है वहाँ पे, और सिर्फ 3 से 4 फीट के, 4 फीट ही सब उसके रूट्स है, और पेड़ है वहाँ पे 500 से 1000 साल के पेड़ है वहाँ पे, और उसकी हाइट है 100 फीट पेड़ की, लेकिन स्ट्राटा हार्ड है और 3 से 4 फीट ही उसके रूट्स है। तो मैंने वहाँ पूछा गाइड को कि ये कैसे पॉसिबल है कि 4 फीट रूट्स पे 100 फीट के फिर पेड़ कैसे खड़े हैं। तो उन्होंने कहा कि वो जो रूट्स है वो हॉरिजेंटली फैले हुए हैं और एक पेड़ के रूट्स दूसरे पेड़ के रूट्स को पकड़े हुए हैं। तो इसलिए जो टीम का जो मतलब है, टुगेदर एवरी वन अचीव्स मोर, कि अगर हम कोई भी रूट्स होने दो, खानदान के रूट होने दो, फैमिली के रूट्स होने दो, या टीम के रूट्स होने दो, अगर रूट्स अच्छे हैं आपके तो ही आप एक दूसरे को पकड़ के हैं तो ही आगे जा सकते हैं, नहीं तो आगे जाना इम्पॉसिबल है। अकेला आदमी कुछ नहीं कर सकता है टीम अगर अच्छी नहीं रहेगी तो। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि टीम डिवाइड्स द टास्क एंड मल्टीप्लाइज द सक्सेस। तो इसलिए टीम हमेशा अच्छी काम करती रहे हमारी, और आप सबका आशीर्वाद ऐसे ही रहे हमारे साथ, क्योंकि कंपनी भी, मैं बोलता हूँ श्रेणी को भी हमेशा बोलता हूँ, सभी टीम को बोलता हूँ, कंपनी अच्छी रखो, और कंपनी अगर अच्छी रहेगी, कंपनी मेक्स द डिफरेंस, क्योंकि जनरली 5 सेंसेस रहते हैं हमारे इसमें, वो तो हियर स्मेल और टच और बोल सकते हैं हम, और पांच देखना और देख सकते हैं, तो ये 5 सेंसेस है हमारे इसमें, लेकिन मेरे हिसाब से 7 सेंसेस है कि नॉनसेंस और कॉमन सेंस, तो ये 2 सेंसेस भी है। तो ऐसे बहुत से लोग हैं निगेटिव जो फैलाते हैं चीज़ें, वो नॉनसेंस बात करते हैं, तो उनसे हमेशा दूर रहो, ऐसे मैं सबको बोलता हूँ। और जो कॉमन सेंस है, जो पॉजिटिव लोग हैं, जो पॉजिटिव एनर्जी देते हैं अपने को, उनके साथ हमेशा रहना चाहिए। ये अगर हम साथ में रहते हैं तो पॉजिटिविटी भी अच्छी होती है, क्योंकि जो हमारे दिमाग में थॉट्स आते हैं, थॉट्स से ही एक्शन बनती है, एक्शन से एटीट्यूड बनता है आदमी का, और एटीट्यूड से पर्सनैलिटी बनती है। तो इसलिए पर्सनैलिटी अगर आपको अच्छी चाहिए, आप कहीं भी जाएंगे तो सभी पूछेंगे, लेकिन आप अगर नहीं जाते हो तभी पूछना चाहिए कि क्यों नहीं आए आप, तो आपके एक्शन अगर रहेंगे आप तो ही पूछना चाहिए लोगों ने। इसलिए पर्सनैलिटी अच्छी बनानी चाहिए, और सबको मैं बोलता हूँ कि कोई भी टेंशन लेके काम मत करो, हमेशा एंजॉय करो आपका काम, एंजॉय करोगे तो एंजियोग्राफी की जरूरत नहीं पड़ेगी कभी। इसलिए एंजॉय करके सबको साथ में लेके अगर चलेंगे हम, तो ये ग्रुप में पोटेंशियल है कि जो टॉप 100 ग्रुप्स है वर्ल्ड इंडिया के, उसमें जा सकता है ये, क्योंकि सेक्टर्स जो वर्टिकल्स बहुत है अपने पास, और हम अभी ऐप भी लॉन्च कर रहे हैं, लकी जी जो देखते हैं उसका काम, तो लर्निंग ऐप भी लॉन्च कर रहे हैं, जो कि
फ्यूचर रहेगा अपने एजुकेशन का, वो भी जल्द से जल्द लॉन्च कर रहे हैं, 4-5 महीने में ही लॉन्च हो जाएगा। तो ऐसे बहुत से हमारे पास इनोवेटिव आइडियाज़ है कि उससे ग्रुप ग्लोबल लेवल पे जा सकता है और उसमें पोटेंशियल है टीम में, और वही आगे करते रहेंगे। और जाते जाते मैं इतना ही कहूँगा, योर पर्सनैलिटी इज़ योर लोगो एंड योर स्माइल इज़ योर ट्रेडमार्क एंड हाउ यू मेक फील अदर्स इज़ योर बिजनेस कार्ड। तो हमेशा हंसते रहे, सबको हंसाते रहे, और आपका प्रेम हमेशा ऐसे ही मुझे मिलते रहे, और मैं आगे मुझे एनर्जी मिले काम करने की, और आगे भी मैं ऐसे ही काम करता रहूँगा, और आप सबका प्रेम मुझे चाहिए। और अपना रिलेशन LIC जैसा है सबका, जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।